جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي مولاي صل وسلم دائما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جی. آج ہم سرکاری حج اور پرائیویٹ حج کے بارے میں مکمل ڈیٹیل اور جو سہولتیں وہاں پہ ملتی ہیں اور جو معلومات آپ کو چاہیے وہ ساری اس میں ہیں. سب سے پہلے ہم بات کریں گے پیکج کی. شمالی زون کے لیے 463,000 اور جنوبی زون کے لیے 455,000. قربانی کی رقم اس میں ادا کرنی ہوگی 22,825 روپے. ہوائی ٹکٹ آپ کو ملے گی اکانومی کی. ویزا آپ کو مکمل ویزے کا عمل ہوگا, بائیو میٹرک یعنی فنگر پرنٹ کے ذریعے شناخت ہوگی. روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے لیے دیگر بڑے بڑے شہروں کو شامل کرنے کی بھی کوشش کی جائے گی. 40 سے لے کر 45 دن کا آپ کا ویزا ہوگا. ویکسینیشن گردن توڑ بخار موسمی زکام سے بچاؤ اور پولیو کی ویکسینیشن ہونی ضروری ہے. اس کے علاوہ آپ کو وہیں پہ یہ ویکسینیشن کریں گے اور آپ کو ایک کارڈ ایشو کریں گے. یہ آپ سن لیں کہ جیسے ہی آپ حج کے لیے تیاری کریں گے اس کے پاس آپ حج کے لیے جو وہاں پہ ایک دو دن پہلے آپ کو حج کیمپ میں جانا ضروری ہوتا ہے. جب آپ حج کیمپ میں جائیں گے وہیں پہ آپ کو تمام کارڈز ایشو کر دیے جائیں گے, جس میں آپ کو منا کا کارڈ, جس میں آپ کو مدینے کی پوری رہائش کے بارے میں, مکہ کی رہائش کے بارے میں مکمل کارڈ آپ کو وہاں پہ دے دیے جائیں گے. اس کے علاوہ آپ کو وہاں پہ جو الاٹ نمبر کمرہ نمبر ہوگا وہ بھی الاٹ کر دیا گا. عزیزیہ میں کس بلڈنگ پہ کون سا کمرہ آپ کو الاٹ ہوگا. اس کے علاوہ آپ کو وہاں پہ ویکسینیشن کی جائے گی, جس میں مختلف 3-4 ویکسینیشنیں ہوتی ہیں وہ آپ کو کریں گے. اس کے بعد ایک پیلا سا کارڈ آپ کو دیں گے, وہ کارڈ آپ نے اپنے پاس رکھنا ضروری ہے. اگر وہ کارڈ آپ کے پاس نہیں ہوگا, یاد رکھیں آپ کی بورڈنگ کسی صورت بھی نہیں ہوگی, آپ کو وہیں سے ایئرپورٹ سے بھی واپس بھیجا جا سکتا ہے. اس لیے وہ کارڈ آپ کے ساتھ, تمام کارڈ ضروری ہونے چاہیے. حجاج کی تربیت جو ضلعی اور تحصیل سطح پر ہوتی ہے اس میں مکمل آپ جائیں اور مکمل آگہی حاصل کریں. اس میں مکمل طریقہ آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ نے کیسے احرام باندھنا ہے, کیسے آپ نے پورے کے پورے جو قوائف ہیں, جو حج کے مناسک کے حج کے جتنے فرائض ہیں وہ کیسے ادا کرنے ہیں, وہ اس میں ویڈیو کی صورت میں اور دوسری صورت میں آپ کو دیے جائیں گے. اس کے علاوہ جب آپ جائیں گے تو جس بینک کے تھرو جا رہے ہیں تو وہ بینک آپ کو مختلف قسم کے تحائف بھی دے گا اور شناختی کارڈز اور اس کے علاوہ شناختی لاکٹ بھی آپ کو دیے جائیں گے. مکہ مکرمہ میں آپ کی رہائش ہوگی, جس میں عزیزیہ اور بتقہ قریش میں آپ کی رہائش ہو سکتی ہے. مشترکہ رہائشی کمرے ہوں گے 4 سے لے کر 6 افراد کے لیے. اس لیے آپ نے جب بھی اپنا بنائیں, جو گروپ بنائیں تو سوچ سمجھ کے بنائیں. خواتین برابر ہونی چاہیے, اسی طرح میل بھی اتنے ہونے چاہیے کہ آپ کے کمرے ایک کمرے میں 4 سے, جب بھی گروپ بنے تو زیادہ سے زیادہ 6 کا گروپ بننا چاہیے یا 8 کا گروپ بنے تو اس میں آپ کو آسانی ہوگی. بس صورت دیکھ کر 12-12, 13-13, 14-14 بندوں کا گروپ بناتے ہیں تو وہ آپ کو کہیں اور کمروں میں پھینک دیتے ہیں, جہاں پہ آپ کو سنگل, کوئی ایک سنگل ادھر پھینک دیا ادھر پھینک دیا, اسی لیے آپ کو بڑے مسائل ہو سکتے ہیں. مردوں کے لیے علیحدہ اور خواتین کے لیے علیحدہ بلڈنگ ہوگی. بلڈنگ ایک ہی ہوگی لیکن کمرے وہاں پہ علیحدہ علیحدہ ہوں گے. رہائش کے لیے خانہ کعبہ کا فاصلہ 5 سے 8 کلومیٹر ہوگا. تمام کمروں میں اے سی لگے ہوں گے اور اٹیچ اس کے ساتھ باتھ روم ہوں گے. کمروں میں فریج کی سہولت آپ کو مہیا ہوگی, آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہیں ہے. کمروں میں فریج ہوگا, وائی فائی کی سہولت ہوگی, کمرے میں چائے بنانے کی مشین آپ کو ملے گی. ہر منزل پر کپڑے دھونے, یعنی کہ بلڈنگ کی جو اوپر والی منزل ہوگی وہاں پہ مختلف مشینیں لگی ہوں گی, آپ وہاں پہ اپنے کپڑے دھو سکتے ہیں. 2 دن کے بعد بستر کی چادر اور تکیے تبدیل کر دیے جائیں گے. صفائی والا عملہ 24 گھنٹے آپ کو ہوگا. رہائشی بلڈنگ میں 24 گھنٹے گائیڈ دستیاب ہوگا. اوپر نیچے آنے کے لیے آپ کو لفٹیں نصب ہوں گی وہاں پہ, اور زمزم سے بڑے واٹر کولر وہاں پہ ہوں گے جس پہ آپ پانی پی سکیں گے. ہر کمرے میں 2 عدد کرسی ہوگی, ہر کمرے میں 1 میز بھی ہوگا. اور مکہ میں قیام 25 سے 27 دن کا ہوگا. یہ تو میں نے مکہ کی بات بتائی. اس کے علاوہ آپ کو میڈیکلی بھی تمام سہولتیں ہوں گی. آپ کے قریب ترین کسی جگہ ڈسپنسری ضرور بنا دی جائے گی, وہاں سے آپ کو فوری طور پر کوئی ایسی صورتحال بنتی ہے تو وہاں پہ ایڈمٹ آپ کو وہاں پہ میڈیسن مل سکتی ہے.
इसके अलावा अगर आप सीरियस हालत होती है तो आप वहाँ पे कॉल करेंगे एमरजेंसी में, वो फौरी तौर पर एम्बुलेंस आ जाएगी, आपको बड़े हॉस्पिटल में भी आपको फैसिलिटीज मिल जाएगी। मदीना मुनव्वरा में अगर बात की जाए, मुश्तरका रहायशी कमरे 4 से 6 अफराद पर मुश्तमिल होंगे, मर्दों के लिए अलहदा, ख़वातीन के लिए अलहदा कमरे होंगे। हरम से फासला 300 से लेकर 1200 मीटर तक हो सकता है, यानी कि हरम से फासला बिल्कुल नज़दीक, यहाँ पर फासला काफ़ी नज़दीक होगा। कमरों में एसी लगे होंगे अटैच, बाद वही सहूलतें तमाम की तमाम आपको यहाँ पे मिलेंगी जो कि मक्का में मिलेंगी। वाईफाई होगा, 24 घंटे आपको अच्छी सर्विस मिलेगी, खाना वहीं पे मिलेगा। ख़ास बात इसमें बता दूँ आपको कि जो खाना वहाँ पे मिलेगा वो सारा का सारा वहीं पे आपको मिलेगा। आपको जैसे नीचे कमरा बना होगा जो कि उसमें एक कमरा नीचे हॉल, मेन हॉल होगा जहाँ पर खाने के लिए आपका इंतज़ाम होगा, वहीं पर आप जाएँगे, मेल फीमेल के लिए अलग-अलग वहाँ पे पोर्शन बने होते हैं, वहीं पे आपको खाना बेहतरीन मिलेगा। आपको 3 टाइम खाना मिलेगा, सुबह को नाश्ता मिलेगा, दोपहर को मिलेगा, रात को मिलेगा, साथ जूसेस मिलेंगे, आपको फ्रूट मिलेंगे साथ, ये ज़रूरी है, फर्स्ट फ्रूट होगा, दही मिलेगा, और तकरीबन हर दूसरे दिन गोश्त ज़रूर आपको वहाँ पर अवेल होगा। इसके अलावा सफरी सहूलियात की बात करें तो एयर कंडीशन बसें होंगी, एयरपोर्ट से बिल्डिंग के लिए आप जब एयरपोर्ट से बिल्डिंग हर फर्द के लिए मखसूस सीट होगी, बिल्डिंग से लेकर एयरपोर्ट के लिए हर फर्द के लिए मखसूस सीट होगी। मक्का मुकर्रमा में रहाइश से हरम तक और वापस हरम से रहाइश तक आने के लिए 24 घंटे आपको सहूलत मुहैया होगी। इसमें आपको बात बता दें, मदीना मुनव्वरा में रहाइश दूर नहीं होने की सूरत में 24 घंटे आप पैदल ही वहाँ पर जा सकते हैं। अगर हम मक्का की बात करें तो अजीजिया से जाना मुश्किल होता है, हर 10 से 15 मिनट बाद आपकी बस आप खड़ी होगी जो कि आपके इंतज़ार में होगी, आप हर 10 से 15 मिनट में वहाँ पर पहुँच जाएंगे। हर वक्त वहाँ पर बसें आपको अवेल होंगी, कोई ना कोई बस एक दो आपके जो होटल है उसके बाहर खड़ी होगी, हर 15 मिनट बाद वो जा रही होगी, आ रही होगी। होटल से मीना, मीना से अरफात, अरफात से मुजलफा, ये तमाम जो रास्ता है ये आपने बसों के ज़रिए अदा करना है। मक्का से मक्का मुकर्रमा से मदीना, मदीना से मक्का मुकर्रमा के लिए भी बसों के ज़रिए हर फर्द के लिए वहाँ पे अलहदा सहूलत होगी। इसमें एक और बात बताता चलूँ, आपने ये तमाम सफ़र जो है बसों में करना है। अगर आप नौजवान हैं, आपकी उम्र 40 साल या 45 साल से कम है, आपकी जो साथी है वो भी तगड़ा है, उसकी भी एज अच्छी है और वो मतलब हैवी लोग हैं आप लोग, तो आप सेहतमंद हैं, तो इससे से आप पैदल भी ये सारा सफ़र कर सकते हैं मक्का से लेकर मीना, मुजलफा, अरफात का। तो ये 14-15 किलोमीटर सफ़र बनता है, बहुत सारे लोग पैदल ही निकलते हैं और एक एक कदम पर 1-1 करोड़ नेकी का बताया गया है, तो इसलिए बहुत बड़ी नेकी का सवाब है इसलिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वहाँ पे आप टाइम को बचाने के लिए या मतलब एज में ज़्यादा लोग होते हैं, तो उनसे मेरी एप्लीकेशन दरख्वास्त है कि वो बसों का इस्तेमाल करें, कभी पैदल ना सफ़र करें। अगर आपने अभी पैदल सफ़र शुरू कर दिया तो आप थक जाएंगे, तो वापसी जो आपके लिए जो मनासक के हज होंगे वो अदा नहीं कर सकेंगे। इसलिए जाते वक्त कोशिश करें कि बसों के ज़रिए जाएं। मीना के सहूलतें हैं, मीना की सहूलतों की बात का मुश्तरका मकतब वहाँ पे होगा जिसमें 50 से लेकर 70 लोग एक खेमे में वहाँ पे होंगे। एयर स्कूलर वहाँ पे लगे होंगे, मैट्रस लगे होंगे, बैंकर बेड होंगे, मुश्तरका बाथरूम्स वहीं पर होंगे। ट्रेन की सहूलतें सिर्फ उन हाजियों के फराम की जाती हैं जो रेलवे स्टेशनों के नज़दीक होंगे। अयाम हज में मीना में 5 दिन का क्याम आपका मीना में होगा। तो ऐसी सूरत में आपको चाहिए कि वहाँ पे मीना में जो 5 दिन रहना होता है वो सबसे मुश्किल दिन होते हैं, और वहाँ पे क्योंकि रहाइश की सहूलतें, क्योंकि एक एक जो खेमा 50 से लेकर 70 लोग होते हैं और बिल्कुल ऐसे स्टेट लोग होते हैं कि वो एक दूसरे के साथ पासा नहीं बदल सकते, तो वहाँ पे बड़ा मुश्किल दिन होते हैं। एयर स्कूलर होते हैं, गर्मी बहुत शिद्दत की होती है, तो जो प्राइवेट लोग होते हैं उनके लिए तो एयर कंडीशंस होते हैं, जो गवर्नमेंट स्कीम के लोग होते हैं उनके लिए एयर स्कूलर होते हैं। प्राइवेट स्कीम में चंद लोग होते हैं, एक खेमे में 15 से 20 लोग होंगे या 10 से 15 लोग होंगे, लेकिन प्राइवेट में बहुत ज़्यादा लोग होते हैं। खाने का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा वहाँ पे, खाना आपको 3 टाइम जिस तरह वहाँ पे मिलता था मक्का में, अजीज़िया में, इसी तरह यहाँ पे भी सुबह आपका नाश्ता, दोपहर को, रात को, 3 टाइम आपको खाना वहाँ पे अवेल होगा। तो अरफात की सहूलतें, वहाँ से आपको मीना से अरफात ले जाएंगे,
अरफात में आपको खेमे लगे होंगे, आपने एक ज़रूरी बात याद रखनी है कि अपने ग्रुप के साथ रहें, जो आपको खेमा दिया जो उस खेमे में रहें। अगर आप अपने खेमे से निकल गए तो इतनी वहाँ पे लाखों के हिसाब से दुनिया होती है, आपको खेमा ढूंढना भी मुश्किल होता है और वापसी जाना भी मुश्किल होता है। कोशिश करें कि अपने खेमे के अंदर रहें और वहीं पर अपनी तमाम दुआएँ करें और अल्लाह ताला से जो भी दुआएँ करनी है वहीं पर मांगें। एयर कूलर वहाँ पर लगे होंगे, मुश्तरका बाथरूम होंगे और वहाँ पे क्याम 10 से 16 घंटे का क्याम होगा। आपने रात को वहीं पे पहुँच जाना है, उसके बाद सुबह सारा दिन वहीं पे आपने गुजारनी है और शाम को आपने मगरब जैसे सूरज ग्रूब होगा वहीं से निकलना है, आपने मुजल्फा पहुँचना है। जैसे आप मुजल्फा पहुँचेंगे तो कोशिश करें कि बसों के ज़रिए मुजल्फा तक आ जाए, फिर मुजल्फा से आ चाहे आप पैदल वापस मीना आ सकते हैं, क्योंकि साफ काफ़ी सारा सफ़र आपका हो जाता है। अगर आप मुजल्फा से ही पैदल चलना शुरू हो जाएंगे तो आप सारी रात वहाँ पे थक जाएंगे चलते चलते, और मुजल्फा से जैसे मीना वापस आएंगे तो फिर वो भी सारी रात आपको थक जाएंगे चलते चलते। आप सुबह जैसे सुबह सूरज निकलने के बाद वहाँ से रवाना होंगे मुजल्फा से, तो जैसे मुजल्फा से रवाना होंगे आप मीना, वो 7 से 8 किलोमीटर सफ़र है, तो आप क्योंकि रश बड़ा होता है आप स्पीड से नहीं चल सकते, गर्मी की बड़ी शिद्दत होती है, तो उसी दिन आपने क्योंकि कैंकरियां भी मारनी होती हैं शैतान को, तो इसलिए आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा। कोशिश करें कि जब आप मीना अरफात से निकलें तो बसों से निकलें और मुजल्फा तक बसों पे आ जाएं, मुजल्फा से रात गुजारें वहीं पे जो खुले आसमान के नीचे आपको रात गुजारनी पड़ेगी, वहां पे कोई आपको खैमा नहीं मिलेगा, वहाँ पे खुला आसमान होगा वहीं पे आपने रात गुजारनी है। मुश्तरका बाथरूम होंगे, कोई बस बिस्तर गद्दा या तकिया वगैरह नहीं होगा, आपने खुद इसका इंतज़ाम करना। एक रात का क़याम वहीं पे होगा, लेकिन वहीं पे आपको जैसे ही आप रवाना होंगे अजीज़िया से तो वहाँ पे आपको कंबल वगैरह देते हैं, ज़रूर है कंबल नहीं, वो एक दरी देते हैं नीचे बिछाने के लिए और एक सराना नुमा आपको देते हैं वहाँ पे, लेकिन वो बड़ा वज़नी होता है, लोग उसको नहीं लेके चल सकते। तो इसलिए कोशिश यहीं से करें कि जब यहाँ से निकलें पाकिस्तान से या किसी भी कंट्री से जा सकते हैं तो आपको नीचे लेटने के लिए एक चटाई मिल जाती है, तो वो बड़ी बारीक सी होती है, वो आप ले लें, वो फोल्ड भी हो जाती है, उसको आप अपने साथ ज़रूर रखें। उसके बाद अगर हम बात करते हैं वहाँ पे मुजल्फा की, तो मुजल्फा में भी आपको खाना वहीं पे होटल वगैरह वहीं पे होंगे, वहीं से आपको खाना मिल जाएगा। वहाँ से आपने मुजल्फा से निकलना है सुबह और मीना में वापस आ जाना है। खाने के वहाँ पे आप मीना में आएंगे, फिर आपके जो बकिया 3 दिन होंगे वो आपने मीना में गुजारने हैं, बड़े शैतान को छोटे को छोटे को ऐसे आपने कैंकरियाँ मारनी है। उसके बाद आपने उसी दौरान तवाफ़ ज़्यारत करना है, तवाफ़ ज़्यारत करेंगे और उसी के दौरान आप वापस फिर आपका हज मुकम्मल हो जाएगा। तवाफ़ ज़्यारत के बाद कुर्बानी करेंगे, आपको जिस टाइम का बताया होगा उसी टाइम पर आपकी कुर्बानी होगी, फिर उसके बाद आपने सर मंडवा लेना है। खाने की सहूलतें मक्का मकरमा में 3 वक्त का खाना होटल के लिए हाल कमरे को मैंने आपको पहले बता दिया है, तो मीना में भी 3 वक्त का खाना आपको पैक मिलेगा, तो हल्की फुल्की वर्जिश ज़रूर साथ करें, पैदल ज़रूर चलें। आबे जमजम एयरपोर्ट पे आपको 5 लीटर आबे जमजम ज़रूर मिलेगा। तिब्बी सहूलतें आपको होंगी, सेक्टर में एक बड़ा हॉस्पिटल होगा, छोटी छोटी डिस्पेंसरियाँ भी होंगी, इसके अलावा 24 घंटे के लिए हेल्पलाइन आपके पास होगी। हाजियों की रहनमारी मक्का मुकर्रमा मदीना मनवरा और मुख्तलिफ मुकामात पर इनके मुआवनीन खड़े होते हैं, हर मुल्क के मुआवनीन में होते हैं, वहाँ पर खड़े होते हैं, आपको कोई परेशानी उनसे पूछें वो आपको रास्ता बता देंगे। सही रास्ते का इस्तेमाल करें, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मुकद्दस मकामात की कुर्बानी के लिए आपको स्कीम के तहत अंदर ही वो आपको बता देते हैं। कुर्बानी के लिए कोशिश करें कि आपको स्कीम के अंदर ही पैसे दे दें, अगर आप प्राइवेट तौर पर कुर्बानी करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। प्रॉब्लम ये होगा प्राइवेट तौर पर कि वहाँ पर किसी चीज़ को ढूंढना, जानवर ढूंढना, फिर सामने कुर्बानी करना एक बड़ा मुश्किल मरहला होता है, तो इसलिए कोशिश करें कि आप अपनी वहीं पर। इसके अलावा मुकद्दस मकामात की ज़्यारत के लिए हर होटल में लोग आते हैं, बसें मुख्तलिफ निकलती हैं, 15 से 20 रियाल आपसे लेंगे और जितने भी करीब तरीन ज़्यारतें होंगी वो सारी की सारी आपको वहाँ पे करवा देते हैं। ये एक बड़ा मुश्किल तरीन मरहला होता है और अल्लाह ताला सबको अपने घर में अपना घर दिखाए। आजकल जो सूरत हाल अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, और ये बड़ा मुश्किल तरीन ये 5 से 7 दिन होते हैं जो कि एक हाजी के लिए होते हैं, क्योंकि एक अहराम होता है, उसी अहराम के अंदर आपने रहना होता है और उसी की पूरी जो उसकी अहराम के अंदर जितनी भी उसके चीज़ें होती हैं वो आपको पूरी करें, वरना आपको दम पड़ सकता है। इसलिए हमने बड़े एहतियात के साथ रहना, जितनी ज़्यादा कोशिश करें अल्लाह की इबादत करें। एक और बात ख़ास तौर पर बताता चलूँ कि जैसे ही आप मैदान अरफात से मुजल्फा से मीना वापस आएंगे, आपने पहले दिन कोशिश करें कि तवाफ़ ज़ियारत ना करें,
क्योंकि आप बहुत ज़्यादा थके हुए होंगे, आपके लिए बड़ा मुश्किल मरला होगा, क्योंकि वहाँ से पैदल आपने मीना से आना है मक्का मुकरमा में, और मीना से खाना काबा आना है, वो तकरीबन 8-10-12 किलोमीटर सफ़र है, आपके लिए बड़ा मुश्किल मरला होगा। आप जब पैदल वहाँ पे, सवारी आपको बिल्कुल नहीं मिलेगी, अगर टैक्सियाँ मिलेंगी तो 100-200 रियाल आपसे लेंगी, और इसके अलावा आप जब वहाँ पे आएंगे, वहाँ पे बड़ा रश होगा इंतहाई किस्म का, आप वहाँ पे तवाफ़ ज़ियारत करेंगे, वापस फिर आपने मीना, क्योंकि वापस जाना होता है, आपके लिए कम अज़ कम 3-4-5-6-7 घंटे चाहिए आपको इसके लिए, तो इस बहुत ज़्यादा थकावट हो जाएगी, आप बीमार पड़ सकते हैं। तो कोशिश ये करें कि आप पहले दिन उसको, आपके पास 3 दिन पड़े हैं वहीं पे, 3 दिन के अंदर किसी भी वक्त आप तवाफ़ ज़ियारत कर सकते हैं। तो इसलिए आप पहले दिन बिल्कुल ना करें, पहले दिन आप कैंकरियाँ मारें, बड़े शैतान को वापस आ जाएं, आके आराम करें। अगले दिन आप सुबह कैंकरियाँ मारें, कैंकरियाँ मारने के बाद आप चले जाएँ सीधा खाना काबा, वहाँ पर तवाफ़ करें, और उसके बाद सफ़ा मरवा जाएं, उसके बाद आप वापस आएं। और ये इसमें ख़ास बात आपको बताना चाह रहा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।